हमारे सौरमंडल में मौजूद ग्रहों से आने वाली कुछ ऐसी रहस्यमयी आवाज़ें जिसे नासा व दुनिया की कुछ स्पेस एजेंसियों ने स्पेस मिशन के दौरान स्पेस क्राफ्ट में लगे एडवांस डिवाइसेस के द्वारा कैप्चर किया है और जिसे सुनने के बाद आपका रिएक्शन कुछ ऐसा होगा। फैक्ट नंबर 1, सूर्य की आवाज़। फैक्ट नंबर 2, बुद्ध की आवाज़। फैक्ट नंबर 3, शुक्र की आवाज। फैक्ट नंबर 4, हमारी पृथ्वी की आवाज। फैक्ट नंबर 5, मंगल ग्रह की आवाज। इसी तरह के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करना ना भूलें।